मैं कुछ फॉलो साउंड यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। आपने मिशन मंगल मूवी देखा है क्या? इसमें ज़्यादा करके हमने जो आवाज़ सुनी थी वो है रॉकेट की आवाज़। ये भी आवाज़ एक फॉली साउंड है, उससे भी एक्चुअल में रिकॉर्ड नहीं किया गया था और कर भी नहीं सकते। जब भी कोई रॉकेट लॉन्च होता है तो 2 किलोमीटर रेडियस में कोई नहीं जा सकता, आवाज़ में रिकॉर्ड नहीं कर सकता। तो फिल्म में बहुत अच्छी तरह से आवाज़ हमें सुनाई गई थी। तो ये आवाज़ किस तरह से बनी होगी, आइए देखते हैं वीडियो के साथ। ओके, ये एक पॉली साउंड है। मिशन इस तरह से पॉली साउंड रिकॉर्ड हुआ है। तो हमें पॉली साउंड समझ में क्यों नहीं आती, क्योंकि इसकी भी एक प्रोसेस होती है। इस आवाज़ को पहले रिकॉर्ड कर लिया जाता है, उसके बाद एडिट रूम में एडिट किया जाता है वीडियो के साथ, तब जाकर ये आवाज़ आप सुनते हैं, देखते हैं, उससे एंजॉय करते हैं। 90% फिल्मों में फाइट सीन्स होते हैं और हर मौके पे एक आवाज़ आती है, किसी गर्दन मरोड़ी जाती है, किसी का हाथ तोड़ा जाता है, तो एक आवाज़ आती है जो कि रियल लाइफ में पॉसिबल है क्या? किसी ने सुना है कि हड्डी टूटने की आवाज़? ज़्यादा करके हम साउथ की फिल्म में देखते हैं, उसमें एक्शन सीन ज़्यादा होता है। और ये आवाज़ से रिकॉर्ड कैसे होती है? ये आवाज़ रिकॉर्ड करने के लिए सिंपल सा हमारे पास एक प्लास्टिक की बोतल है, इससे वो आवाज़ रिकॉर्ड होती है। तो किस तरह से इफेक्ट आएगा ये? आप जितने भी गर्दन मरोगे, हड्डी टूटने की आवाज़ सुनते हो, कुछ इसकी सुनते हो? बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है, गार्डन हो रहा है, एंजॉय कर रहे हैं, बहुत फुल एंजॉय। तो ये एक फॉली इफेक्ट है। जितने ये तो हुआ एक फॉली इफेक्ट। जितने भी हम स्क्रीन पे जलते हुए लकड़ियाँ देखते हो ना, उसकी भी आवाज़ आती है हमें, जो कि पॉसिबल नहीं है हम माइक लगा के रिकॉर्ड करेंगे। माइक लगाएंगे तो जल जाएगा। पर ये आवाज़ हम किस तरह से क्रिएट करते हैं, ये फॉली इफेक्ट किस तरह से रिकॉर्ड करते हैं? ये फॉली इफेक्ट रिकॉर्ड करने के लिए सिंपल सा मेरे पास प्लास्टिक का टुकड़ा है, इससे वो आवाज़ हम रिकॉर्ड करते हैं। तो किस तरह से इफेक्ट आएगा ये? और फॉली इफेक्ट रिकॉर्ड करने के लिए वन स्टूडियो होना बहुत जरूरी है। जैसे डबिंग के स्टूडियो होते हैं, रिकॉर्डिंग के स्टूडियो होते हैं, फॉली के भी स्टूडियो होते हैं और स्टूडियो में इसकी रिकॉर्डिंग होती है। तो ये तो ऑडियो का पार्ट हुआ। उसके बाद में आते हैं जैसे फर्स्ट वीडियो हमने देखा था कि हम विजुअल हम सेट करते हैं, विजुअल हम चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे ग्रीन फ्लोर है, यहाँ पे भी एक हम आपको एक डेमो देने वाले हैं कि विजुअल किस तरह से चेंज होता है। तो आप में से मुझे 4 आर्टिस्ट चाहिए, 2 मेल और 2 फीमेल, जिनको एक्टिंग आती हो, 30 सेकेंड का एक्ट है, जिन्होंने ग्रीन नहीं पहना हो, जिनकी आवाज़ लाउड हो। ओके, आइए मैम। डायलॉग भी बोलना है सर जी, इतना जोर से बच्चे नहीं आ सके, सॉरी। आइए सर। और एक फीमेल और एक, आइए मैम। ग्रीन पहना है कि आपने मैम ने वो नहीं सर, सॉरी। और एक फीमेल प्लीज। आइए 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 मैम, एक फैमिली से ही आएगा, थोड़ा लोगों को चांस मिलना चाहिए। ओके, आप में से कोई चल के आएंगे? हाँ, आप दोनों साथ में, और आप दोनों साथ में मैं एक्ट बताता हूँ क्या करना है। जैसे आप बाहर घूम रहे हो और किसी ने हमारे पार्क की प्रॉपर्टी डैमेज की है, ठीक है, समझ रहे हो ना? और कल सुबह कोर्ट लेके जाएंगे, उसके पहले का सीन है, इस कैमरे के सामने जेलर साहब खड़े हैं बैक साइड। तो आपको रिक्वेस्ट करें जेलर साहब को कि जेलर साहब, हमने कुछ नहीं किया है, जो भी किया इन दोनों ने किया, इनको जेल में रखो, हमें छोड़ दो, ठीक है? और आपको सेम बोलना है कि हमने कुछ नहीं किया, इन्होंने किया, ये सेल्फी ले रहे तो इन्होंने तोड़ दिया है, प्रॉपर्टी डैमेज की, ये आपको बोलना है। आवाज़ लाउड रखना है, बोलते समय आपको जगह नहीं छोड़नी है, ठीक है? जब भी कोई प्रोमो शूट होता है तो मल्टी कैमरा सेटअप होता है, अलग अलग एंगल से कैमरा, फ्रंट एंगल से कैमरा,
उसमें शूट कर देना। ओके, और हाँ, आप दोनों को साथ में बोलना, आपको थोड़ी सी बहस करनी है। बहस करते हुए वेट करते हैं कि हम आगे वाला क्या बोल रहा है। हाँ, ये कैमरा में रिकॉर्ड हो जाएगा आपके पास। और हंसना नहीं है जेल में। आप दोनों को बोलना है पहला, फिर बाद में बोल देना। दोनों साथ में बोले चलेगा, नो प्रॉब्लम। हाँ हाँ, वही से स्टार्ट होगा। ओके, ओके 20 सेकंड तक नॉन स्टॉप एक दूसरे के साथ बहस करनी है, झगड़ा करना है, मारपीट मत करना है। देख सकते हो मैं आपको थोड़ा सा हाँ, आप ऑलरेडी जेल के अंदर हो ऐसा कंसिडर करो। और नीलम साहब, हमने कुछ नहीं किया, जो भी किया इन लोगों ने किया। आप एट अ टाइम चालू हो जाओ, 20 सेकंड तक आप बहस चालू करो। ओके, रेडी? ओके, रेडी? ओके, रोल कैमरा, एक्शन। कुछ नहीं किया, हमारा कोई दोस्त नहीं, हमारा कोई दोस्त नहीं, यही लोग ने कुछ नहीं किया, हमको जेल मत कर जाएंगे। यही दोनों ने हमने कुछ नहीं किया। मेरा साहब मैं आपको बोल रहा हूँ, मैं आपको बोल रहा ओके ओके, कट कट कट। ओके, चश्मे वाले इन्फॉर्मेशन के ऊपर एडअप करें, क्योंकि ये रिकॉर्डिंग स्टूडियो की जो दुनिया है ना या म्यूजिक इंडस्ट्री की, इसके अंदर बहुत सारे वीडियोस आप देखते हो, नए नए गाने देखते हो, रील्स देखते हो यूट्यूब पे, गली बॉय जैसी मूवी, तो आपको एक माहौल पता है कैसे काम होता है। लेकिन यहाँ पे जितने भी सिंगर्स आप देख पा रहे हो ना ऊपर भैया, बहुत सारे पुराने सिंगर्स की फोटो, उनके बारे में बात कर रहा हूँ। तो इनको जब रिकॉर्ड करते थे ना, वो एनालॉग रिकॉर्डिंग टेक्निक से रिकॉर्ड करते थे। टेक्निक ये थी कि मैकेनिकल और ऑडियो इलेक्ट्रॉनिक्स का यूज किया जाता था, और रील रहती थी ऐसे घूमते रहती थी, आपने देखा रहेगा कहीं ना कहीं। तो उसके ऊपर स्क्रैच होकर सारी चीजें रिकॉर्ड होती थी, लाइव बजता था म्यूजिक। लता दीदी, किशोर कुमार सोर, आप वो म्यूजिशियन हो जो लाइव प्ले कर रहे हो, लाइव सब कुछ होता था, रिकॉर्ड हो गया। इसका डिस्ट्रीब्यूशन जब होता था वो कैसेट्स में होता था, टेप के अंदर फ्लिप करके हम कैसेट सुनते थे। जमाना सबने देखा। इसके पहले था ग्रामाफोन, कैसेट टाइप, फिर सीडी की साइज बढ़ी, डीवीडी की साइज बढ़ी। उसके बाद में फिर डिजिटल जमाने में थोड़े थोड़े उतरने लगे, मोबाइल तक आ गए अभी, राइट। इसके बाद में भी बहुत सारे डिवाइसेस अभी डेवलप हो रहे हैं, और AI आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। लेकिन क्वालिटी नहीं है।